मौसम भवन उत्तराखंड और हमारा जो है देखा जाएगा तो उत्तर प्रदेश के पश्चिमी हिस्सा में भारी से बहुत भारी वृष्टिपात जारी रहेगा लेकिन चौबीस घंटे के बाद ये धीरे धीरे ये वृष्टिपात में कमी देखने को मिलेगा अगर हम उत्तर पूर्व राज्यों और उसके सटे हुए पूर्वी भारत की इलाका के बात करें अगले सात दिन तक भारी से बहुत भारी वृष्टिपात देखने को मिल सकता है अरुणाचल प्रदेश में देखा जाए तो आठ तारीख को एक दो स्थानों में अत्यंत भारी वृष्टिपात यानी कि इक्कीस सेंटीमीटर से ज्यादा बारिश देखने को मिलेगा अभी जो हमारे देश के मध्य भाग है आने वाले पांच से लेकर छह दिन तक ये जो मानसून जो है उसका जो वीक मानसून कंडीशन लगभग रहने का पूर्वानुमान जारी किया गया है अगर हम बात करें पिछले 24 घंटे के देश के बारे में तो उत्तराखंड और तटीय कर्नाटक इलाका में अत्यंत भारी वृष्टिपात देखने को मिला है वही भारी से बहुत भारी वृष्टिपात जो है हमारा पश्चिम उत्तर प्रदेश हिमाचल प्रदेश पंजाब सब हिमालय पश्चिम बंगाल गोवा तमिलनाडु उत्तर अंदरूनी कर्नाटक में एक दो स्थानों में देखने को मिला है अगर हम मौसम प्रणाली की बात करें तो मुख्य रूप से हिमाचल प्रदेश उसके सटे हुए उत्तराखंड इलाकों में एक चक्रवात संचलन जो वायुमंडल के निम्न भाग में देखने को मिल रहा है और तो दूसरा एक निम्न दबाव रेखा जो ट्रफ लाइन है वो हमारा कच्छ इलाका से लेके हमारा जो उत्तर प्रदेश का जो मध्यम हिस्सा है वहाँ तक बना हुआ है उसके साथ साथ पश्चिम भिक्षोभ आज भी लगभग पंजाब के ऊपर एक चक्रवात संचालन के रूप में देखने को मिल रहा है उसके ऊपर एक जो निम्न दबाग रेखा भी बना हुआ है उसके साथ साथ हमारा तमिलनाडु केरला के ऊपर जो चक्रवात संचालन बना हुआ है वही मध्य महाराष्ट्र उसके हुए, उसके सटे सटे हुए हुए दक्षिण महाराष्ट्र में एक चक्रवात संचालन देखने को मिल रहा है और मानसून ट्रॉप का बात करें तो उसका जो पश्चिमी हिस्सा है वो सामान्य नीचे आया जो सामान्य अवस्थान से अगर उत्तर में रह रहा है लेकिन उस सामान्य काल के तुलना में थोड़ा सा नीचे आया है और पूर्वी भाग आज भी हिमालय के पाद देश में आसपास बना हुआ है और इस मौसम प्रणाली के चलते अगर देखा जाए अगले चौबीस घंटे के दौरान जो है हमारा जो बारिश का प्रभाव रहेगा उत्तराखंड में जो है भारी से बहुत भारी वृष्टिपात देखने को मिल सकता है और पिछले दो तीन दिन से जो बारिश मिल रहा है उसको देखते हुए रेड अलर्ट जो क्यूमुलेटिव इंपैक्ट है और तो प्रभाव रहेगा उसको देखते हुए रेड अलर्ट जारी किया गया है भाई पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी आज भारी से बहुत भारी वृष्टिपात देखने को मिलेगा पूर्वी उत्तर प्रदेश में भारी वृष्टिपात देखने को मिलेगा अगर दक्षिण भारत के राज्यों में बात करें तो हमारा जो है भारी से बहुत भारी वृष्ट जो है तमिलनाडु केरला उसके साथ साथ मुख्य रूप से जो है दक्षिण अंदरूनी कर्नाटका और अंदरूनी कर्नाटका तटीय कर्नाटका गोवा ये सभी इलाकों में भारी से बहुत भारी वृष्टिपात देखने को मिल सकता है वही भारी वृष्टिपात का जो प्रभाव है उत्तर पूर्व राज्य वहीं पर हमारा उड़ीसा उसके साथ साथ हमारा जो है पश्चिम बंगाल बिहार में भी देखने को मिल सकता है डे टू यानी कि सात तारीख का जो बारिश है उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश रहेगा जो इंटेंसिटी वाइज जो तीव्रता था वो थोड़ा थोड़ा कम होता जाएगा और उसके साथ साथ हमारा जो है देखा जाएगा तो मुख्य रूप से बिहार झारखंड उसके साथ साथ सब हिमालय पश्चिम बंगाल सिक्किम और उत्तर पूर्व राज्यों में भारी से बहुत भारी वृष्टिपात देखने को मिल सकता है बारिश का मात्रा बढ़ेगा दक्षिण अंदरूनी कर्नाटका और को तटीय कर्नाटक में भी भारी से बहुत भारी वृष्टिपात देखने को मिल सकता है थ्री यानी कि आठ तारीख को जो अरुणाचल प्रदेश में एक दो स्थानों में अत्यंत भारी वृष्टिपात का प्रभाव रहेगा उसको देखते हुए रेड अलर्ट जारी किया गया है वही आसाम मेघालय और नागालैंड मणिपुर त्रिपुरा इलाकों में भारी से बहुत भारी वृष्टिपात रह सकता है वही बिहार में भी एक दो स्थानों में भारी से बहुत भारी वृष्टिपात देखने को मिलेगा दक्षिण कर्नाटका में आठ तारीख को भी भारी से बहुत भारी वृष्टिपात देखने को मिल सकता है जो मुख्य रूप से अगर देखा जाए डे दे फोर यानी नौ तारीख को जो अरुणाचल प्रदेश में और डे फाइव दस तारीख को भारी से बहुत भारी वृष्टिपात देखने को मिल सकता है लेकिन भारी वृष्टिपात का प्रभाव जो है वो पश्चिमी हिमालय रीजन में जैसा की देखा जाए तो हमारा सात तारीख से लेके जो मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो हमारा बारह तारीख तक ये भारी से वो भारी वृष्टिपात का प्रभाव देखने को मिल सकता है डे सिक्स डे सेवन देश के किसी भी हिस्से के लिए ऑरेंज अलर्ट नहीं जारी किया गया है